मोहन के मन को दुखाएगा ही रे, ये वाला गाना बहुत वायरल हो रहा है रे। और ये अभी मैंने व्लॉग्स डाले थे रे दो जोकिंग के, तो उस मैं अभी जो डाला है उसमें अपलोड करा है, उसमें मेरा वॉशिंग मशीन के अंदर का वाटरफॉल, तो सोचा अभी लाइव दिखा दूँ। अभी वॉशिंग मशीन के अंदर खड़ा था मैं, मैंने ये देखा मेरा पैर है हैंडल पूरा इतना बड़ा 10 किलो का हैंडल मेरे हाथ में दबाओ, अब आएगी अच्छी क्वालिटी। ऑटोमेटिक भाई, वो नल से लेके फिर ऐसे जुई जुई, और ये देखो ऑटोमेटिक बन जाता है। तो जब ये जुई जुई ऐसे फिर ना शुरू करेगा तो मैं आपको बताऊंगा। तो अभी के लिए तो बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।